بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير برادران اسلام قابل قدر بزرگو دوستو عزیزو نوجوان شہینو عزیز طلباء نہایت ادب و احترام دے لائق میری اسلامی روحانی ماں و بہنوں معززات بیٹیو خالصتاً تبلیغی اصلاحی پروگرام دے حوالے دے نال کٹھے ہوئے ہیں اللہ کے دعائے یا الہ العالمین جویں اسی اج سارے ساتھی تیرے گھر وچ کٹھے ہیں اللہ کل قیامت دے دن اپنے سونے محبوب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے حوض کوثر تے سانوں ایویں کٹھیاں فرما اج دے اس ذی شان پروکار پروگرام نو سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم دے مقدس عنوان دے نال معنون کیتا گیا اس پروگرام دی یہ پہلی تقریر ہے میرے تو بعد میری جماعت دے عظیم خطباء اہل حدیث کے عید سرخیل تشریف لے آ رہے ہیں پیچھے علامہ عبدالرزاق ساجد صاحب مناظر اسلام مولانا محمد نواز چیمہ صاحب ماشاءاللہ تشریف لے آ رہے ہیں انہاں دیاں تفصیلی تقریراں ہون گیاں تے میں انشاءاللہ پچھلے ساتھی دے آن تک کوشش کراں گا قرآن و حدیث دے حوالے نال تھوڑا دل لائی رکھاں ساریاں تعریفاں اس سونے رب دیاں جیہدا سارا جہان محتاج او کسے دا محتاج نہیں اللہ جس نوں چاہے ودا دےوے اللہ جس نوں چاہے کٹا دےوے اللہ جس نوں چاہے آباد کر دےوے اللہ جس نوں چاہے اجاڑ دےوے جس نوں میرا رب ودا دےوے اونوں کٹا کوئی نہیں سکدا جنوں میرا رب کٹا دےوے اونوں ودا کوئی نہیں سکدا جنوں عرشاں والا رب آباد کرے اونوں اجاڑ کوئی نہیں سکدا تے جنوں میرا رب اجاڑ دےوے اونوں وسا کوئی نہیں سکدا اے اس بے نیاز رب دیاں مرضیاں نے اللہ چاہے مصر دیاں منڈیاں دے اندر نیلام ہون والے بردے نوں عزیز مصر بنا دےوے میرے اللہ دیاں مرضیاں نے مکے دے محلہ مالا دے اندر پیدا ہون والے یتیم بچے نوں نبیاں دا سردار بنا دے یہ سارے کلی اختیارات اس عرشاں والے رب دے کول نے امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی سیرت پاک دے حوالے دے نال اساتین امت دیاں کلمہ ٹوٹ گئیاں لکھ دیاں بیان کر دیاں ہر بندے نے اپنی پوریاں صلاحیتاں خرچ کرنے تو بعد اخیر نتیجہ اخذ کیتا کہ جویں سونے محبوب دیاں عظمتاں بیان کرن دا حق بندا او ممکن ہی نہیں ایک بہت بڑے ادیب بزرگ گزرے نے حافظ شیرازی انہیں چار مصرے لکھے نے تین مصرے عربی دے نے ایک مصرہ فارسی دا یا صاحب الجمال و یا سید البشر من وجہ کل منیر لقد نور القمر بہت بڑا ادیب آدمی سی سونے نبی دیاں عظمتاں دے حوالے نال گفتگو کردا اے حسن و جمال دے بادشاہ مینوں انج لگدا کہ چودھویں رات دا چن تھوڑے چہرے تو چاننی ادھاری لے کے چمکدا ادیب آدمی سی سمجھا کہ بہت بڑی گل کیتی ہے لیکن جدوں پرت کے ویکھیا تے ضمیر نے آکھیا حافظ اجے حق ادا نہیں ہویا اخیر کلمہ سٹ دتیاں کہندے لا یمکن سنا کما کا نہ حق ہو کہ بعد از خدا بزرگ توئی قصہ مختصر سنیا جویں تہاڈیاں عظمتاں بیان کرن دا حق بندا او تے ممکن ہی نہیں ایک ہے گل مشکل ہوندی مشکل کام نوں اوکھیاں سوکھیاں ہو کے بندہ سرے لا لیندا ایک ہے ناممکن کہندے لا یمکن سنا کما کا نہ حق ہو سنیا جویں تہاڈی عظمت شان رفت بیان کرن دا حق بندا وہ تے ممکن ہی نہیں میں گل مکا دینا سو ہتھ رسا سرے تے گنڈ کہ بعد از خدا بزرگ توئی قصہ مختصر
अल्लाह तो बाद किसे दी अजमत ते शान है, फिर सुन वो थोड़ी शान। तुसी मुबारकबाद दे मुस्तहको माशाल्लाह, जिन्हां नूं अल्लाह ने एडे अजमतां वाले सोहणे नबी दे लड़ ला दिता। मैं एक दफा सफर ते टुरिया, बस ते चढ़िया ते मेरे नाल तीन चार मौलवी चढ़ पए। दो मेरे नाल बह गए, दो अगली सीट ते बह गए। हुण अमूमन हर बंदे दी साडी तबीयत है कि बहिंदिया सार नाल वाली सवारी नूं पुछणा, भा जी कित्थों आए हो तुसीं, कित्थे जाणा। उहदे दो पहलू हुंदे ने, एक पहलू ते भी जे वाकफ होवे अपने इलाके का होवे ते चलो बेफिक्री हो जाएगी, गल्लां बातां करदिआं सफर निबड़ जाएगा। दूसरा यह भी ज़हन च हुंदी कि ते नेड़े उतर जाए तो सीट वेली हो जाए। जदों बैठे तो थोड़ा सफर किया, एक दूए वल इशारे करन लग गया, कह लगे मेरे वल भी मौलवी जिहा लगदा तो गल मसला मसला छेड़ो ये नाल। एक मैनूं कहिंदा भा जी तुसीं किन्हां दे मुरीद हो। हुण जिस अंदाज उन्होंने गल की तो मैं चुप कर गया। दूसरा कहना भा जी बोलते नहीं, थोड़ियां नस्बतां किहदे नाल ने। हुण मैं दिलों डरा कि जे मैं आख्या अहल हदीस हाँ, इन्होंने आखना अच्छा वो जिहड़े भाभी वो जिहड़े पीरां नहीं मनते। मैं कहा सारे राह औखा करना इन्होंने ने। तीसरा कहना भा जी दसते नहीं तुसीं किहड़ी गद्दी नाल अटैच हो। तो मैं आख्या भी सफर लंबा, जे इन्हां नाल कोई गुजर लल्ला ना ना लाया तो गल नहीं बननी। मैं कहा भाई गल सुन, मैं तो बाद ही दसदा, तू दस तेरा पीर किहड़ा। ये हुण ना लड़ाई की गल है, ना फिरकावरीयत की गल है, ना छेड़न की गल है, ना उकसाउण की गल है, ना किसी लताड़न की गल। हर मुरीद नूं हक हासिल है अपने पीर का तारफ कराउण दा। मैं कहा भा जी पहले तुसीं दसो ना किहदे मुरीद हो। वह कहिंदे लसूड़ी शाह दे। दूसरा कहा भा जी तुसीं, कहिंदे दुर्की शाह दे। तीनों पुछा भा जी तुसीं, कहिंदे सुरमे वाली सरकार। ते मैनूं दिलों हौसला हो गया भी इन्हां कोल ढहिंदा नहीं मैं इंशाअल्लाह। चौथे नूं पुछा भा जी तुसीं, कहिंदा जी कामां वाली सरकार। एक ने कूणी मारी दूए नूं, कहिंदे मौलवी बड़ा तेज जिहा लगदा, सानूं पुछी जांदा आप कुछ नहीं दसदा। कहिंदे भा जी तुसीं भी तो दसो ना भी तुसीं किहड़े पीर दे मुरीद हो। मैं कहा कमलिया मैनू पुछना, और जिस पीर का मैं मुरीद हाँ, जिस पीर नाल मेरियां निस्बतां ने, जिहदी गुलामी का प्रहन मैं कदे विच पाया, जिस गद्दी नाल मैं अटैच हाँ, वह इतनिया असमतां वाला, इतनिया रिफतां वाला, इनिया बुलंदियां वाला, इनिया बरकतां वाला, इनिया शाना वाला बंदा ना एक बारी लवे रब नामा अमाल च 40 नेकियां दर्ज कर दिंदा। हुण वह मुँह खोल के देखण भी इदां दा भी कोई पीर हुंदा। मैं कहा कमलिया मेरा पीर मेरा ही पीर नहीं, मेरा पीर ते जगां दा पीर है। मेरा पीर मेरा ही पीर नहीं, वह ते नबियां दा नबी है। मैनूं अल्लाह ने मौका दिता, कुरान दीआं दो कैतां सुनाईआं, ते मौलवी इंज माशाल्लाह फ्रिज लग गया जी बीबियां कसड़ पका के रख दिंदियां ने। وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ قَالَ أَأَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَىٰ ذَٰلِكُمْ إِصْرِي قَالُوا أَقْرَرْنَا قَالَ فَاشْهَدُوا وَأَنَا مَعَكُمْ من الشاهدين। बाबे शमशाम दी चीखा निकलियां, काफ कुन दियां मंजिलां पहलियां सन, जदों मेरे मुहम्मद दी लोई होई सी, रब ने लिख दिता खत्म रिसालतां दा, मिट्टी आदम दी अले गोई होई सी, आया सारे जहान दा चन बनके, जेदी विच बाइबल पेश गोई होई सी, समसाम जमीन नू भाग लग गए, समसाम जमीन नू भाग लग गए, जेड़ी मुद्दतां दी अगे मोई होई सी, कदम कदम पे बरकतें, नफस नफस पे रहमतें।
जहां जहां से वो शफीए आसियां गुजर गया, जहां कदम नहीं पड़ा वहां है रात आज तक, वही वही सहर हुई जहां जहां गुजर गया, जिथों लंघदा गया रंग लौंदा गया। हुण इत्थे मेरा नाम एक बरेलवियां शेर पढ़न जी करदा, पढ़ लवां बोले नहीं तुसीं सारे हैं नहीं, पर इजाजत लै लीए भाजी भाभी सख्त बैठे ने। मेरी वैसे तबीयत है जिहड़ा मेरे सोहणे नबी की गल करे ना ते मैं कहना गल के करनी चाहिए है। फरमाते ने मौलाना साहब उनकी महक ने दिल के गुंचे खिला दिए हैं, जिस राह चल दिए हैं कूचे बसा दिए। जिथों लंघदा गया रंग, किमें रंग लाए, सुभान अल्लाह। कुरान दी कैद पढ़ के अगे समझाना गा। अल्लाह फरमाते ने या युहन्नबीयो इन्ना अरसलना का शाहिदन व मुबशिरन व नजीरा व दायन इलल्लाह बिइज़्निही व सिराजन मुनीरा। अल्लाह फरमाते सोने असा तुहानू नजीर बनाया, बशीर बनाया, असा तुहानू दाई इल्ला बनाया, असा तुहानू सिराजे मुनीर बनाया। सोना आप भी चमकदा है, जेड़ा करीब आ जावे मेरा पीर ओनू भी चमका दिंदा है। मेरा पीर इनिया अजमतां वाला जिस घर विच चला गया, जिस चरागाह विच चला गया, जिन्हां मैदानां विच चला गया, जिन्हां बाजारां विच चला गया, जिन्हां बस्ती चला गया, जिन्हां शहरां विच चला गया, अल्लाह ने उस धरती नूं अपनियां रहमतां दे बरकतां नाल रंग दिता। ते जेड़ा बंदा चल के अल्लाह दे सोहणे महबूब कोल आया, अल्लाह ने उस आउण वाले बंदे नूं भी अपनियां रहमतां बरकतां नाल रंग दिता। आ काला जिहा बंदा, मोटे मोटे होंठ, छोटियां छोटियां अखां, जिसम ते वालां दी बड़ी जत, चेहरे ते दो जख्म दे निशान खानदानी नजर आउंदे ने। इन्हू एक काफर खरीद के लैके आया, पूरे आकाश के बाजार चो चक्कर मारिया, सब तो उच्चा ते सब तो कद वाला, सब तो हिम्मत वाला लगता, पैसे दे के ते लिया 9.5 दिरहम का मुल लिया। जदों घर आया एक दिन गुजरिया, दूआ दिन गुजरिया, कहन गया यार एवें पैसे ला दते, ना काम दा ना काज दा ना अकल दा ना शकल दा, मैं एवें पैसे लाया। अगली मंडी ते लै के चला गया वेच आवां, सारे बाजार दा चक्कर लाया ते मुल नहीं पिया लगदा, 6.5 दिरहम मुल लगदा। कहन लगा मैं यार एवें घाटा क्यों पाउणा। बाद व्यापारी बड़े चीड़े हुंदे ने कि क्यों घाटा पाउणा, चल लै चलदे आ वापस, हुण ते बालण ही कट्टेगा। वापस लिया, ये वापस ले आया, लेकिन मेरे अल्लाह ने मुल नहीं लगन दिता, क्योंकि इस बंदे नूं अल्लाह ने अपनिया रहमत नाल रंगना ते अपने सोहने नबी दा गुलाम बना देना। मेरे साथीओ, सियाणिया बंदियां दी गल है, जदों बंदा शह खरीदण जावे मंडी जांदा, कुदरत वल्लों उहनां ते हुसन दी चादर पई हुंदी, जदों वापस घर लै के आउंदा ते फिर पता लगदा मझ लिया 3.5 लाख दी। ते बड़ी खुशी, जिमीदार बड़ा चा हुंदा इस गल दा, टुटी जी हुक्के अग पा के ना मज दे पिछे बह गया, उत्थे पैसे लाया जी 24 गड्डियां दुधियां दिंदी है। जदों घर आया ना, हुण पिछे विरला विरला सूटा मर जांदा ते नाले मझ नूं गौर नाल बहिंदा। हुण जिहड़ी उत्थे गल नज़र नहीं आई ते हुण इत्थे आ रही है, अखीर सोच कहिंदा यार आह कोई फाल उच्ची जी लगदी है, आह कोई चड्डे च कान लगदी है मैनूं हाने, उत्थे नहीं नज़र आई। इह कुदरत वाला हुसन दी चादर, उत्थे बड़ा कद वाला, काठ वाला, हिम्मत वाला नजर आया, अज कहिंदा कुछ भी नहीं। मेरे अल्लाह ने इस बंदे दियां किस्मतां जगा दित्तियां, सोहणे नबी दी गल कन्न विच पै गई, ओ मिठी जिही बोली जे दे कन्न विच पै गई, बाज़ शिकारी वांगों दिलां नूं लै गई, सालां दे पेंडे कर दिनां विच तै गई, तालिब हजारां कर गए स
दायरे आसमान दी। अल्लाह ने किस्मत जगा दी, अल्लाह वाहदा उला शरीक ने सोने नबी दे नेड़े ले आंदा। ते जेड़ा बंदा सोने नबी दे नेड़े आ गया, जिस बंदे नू अल्लाह ने अपने महबूब दे करीब ले आंदा, अल्लाह ने उस बंदे नू अपनियां रहमतां बरकतां नाल इंज रंग दिता है। टुरदा मक्के दियां गलियां विच पिया है, ते पैरां दियां धमकां जन्नत दी जमीन विच आ रही ने। पूरी मंडी च मुल नहीं कोई लाउंदा, इहदा मुल लाया अरशां वाले रब ने, इहदा मुल लाया अल्लाह दे सोहणे नबी ने। टुरदा मक्के दीआं गलीआं विच पिआ ते पैरां दीआं धमकां जन्नत दी जमीन च आ रहीआं ने। मक्का फतह हो गया, अल्लाह दे सोहणे नबी ने फरमाया बिलाल लबैक या रसूल अल्लाह, फरमाया अजान कह। बिलाल इंज सजे खब्बे वेंदा, सोहणिया मदीने दे अंदर ते नाल अंसारियां दा मकान है, उहदी छत ते खड़ा होके अजान देना, इत्थे किथे खड़ा होके अजान देवां। सोहणे महबूब ने फरमाया बिलाल बैतुल्लाह दी छत ते चढ़ जा। वाह मेरे मौला, सोहणे नबी दीआं बरकतां नाल इंज रंगिया गया, सारा जहान बैतुल्लाह वल मूँह करके अजान कहिंदा, बैतुल्लाह वल मूँह करके नमाज पढ़दा। पूरा आलम इस्लाम दुनिया के जिस खिते जिथे भी कोई मुसलमान बैठा, वह जो अजान कहेगा किबला रूह होकर अजान कहेगा, जो नमाज पढ़ेगा किबला रूह के नमाज पढ़ेगा। फरमाया बिलाल चढ़ बैतुल्लाह की छत ते। वड्डे वडेरे बैठे रह गए इस इश्क समंदर अंदर, कई तर गईयां किस्मतां वालड़ियां, कई कोझियां लंघ पार गईयां, खड़ियां रोवन शकलां वालड़ियां। मेरे अल्लाह ने रंग दिता बैतुल्लाह दी छत ते खड़ा है, कैसा मंजर होएगा जदों बिलाल दी जबान चो आवाज निकल देगी अल्लाह अकबर। सीरत निगारा ने लिखिया कई मुशरकीन जो वड्डे वड्डे सन चौधरी, तो हुण अल्लाह ने कोई हदायत ही वापस आ गया, मुसलमान हो गया लेकिन रड़क हले भी है। चौधरी का सर सरिया बहुत औखा निकल आता दिन चो, कहते अल्लाह शुक्र आ साडे वड्डे कितने मर गया, उन्होंने आ मंजर नहीं वेखे जो असीं वेंदे पए आ। अज गुलाम बैतुल्लाह की छत, इस गुलाम नूं अल्लाह ने इंज रंगिया। सैयदना फारूक आजम रजी अल्लाह तआला नूं दा दौर खिलाफत, कुरैशियां दे सरदार गए मुलाकात वास्ते। जनाबे फारूक आजम फरमांदे ने टाइम हले नहीं, मैं मसरूफ हाँ, ठहर के आ जे, इंतजार करो। बंदे बैठ गए, थोड़ी जी देर गुजरी, शोर बुलंद हो गया। कहन लग्या शोर केड़ी गल दा, कहन लगे सोहना बिलाल आया। जनाबे फारूक आजम ने सारा कुछ छड़ के दौड़ के बाहर आए, नाले आंदे ने जा आना सैयदना बिलाल, साडा सरदार बिलाल आ गया। जाके बिलाल नूं गल नाल लाया ते कहन लगे बिलाल आ, इंज जो बुकल विच लै के नाल टुरे आउंदे ने। ते कुरैशी सरदार कहन लगे यार साडी कड़ी कदर, इस गुलाम नूं टाइम मिल गया ते सानू नहीं मिलिया। इस्लाम दे अंदर चौधरां दे हवाले नाल नहीं, दीन दे अंदर खानदाना दी बुनियाद उत्ते नहीं गल बनदी, दीन दे अंदर अमल दी बुनियाद उत्ते, किरदार दी बुनियाद उत्ते गल बनदी। जनाबे फारूक आजम दे कन्नां विच वी गल पै गई, जनाबे फारूक आजम उच्ची उच्ची फरमाउण लग गया बिलाल जदों मुसलमान होया से उदों दी कोई गल सुना। जनाबे बिलाल दी अखां विच आंसू आ गए, अपनी कमर तो कमीज उठा के कहन लगे या अमीरुल मोमिनीन, हुण गल्लां ना करन दियां रहियां ना दसण दियां रहियां, आ मेरी कमर ते नजर मार लो, इस वक्त जदों इस्लाम दे आया सा ते आ साडा हाल बणिया। फारूक आजम दी अखां विच आंसू आ गए, कहन लगे वाह बिलाल, किसी ने तारीख लिखी कागज़ उत्ते, किसी ने तारीख लिखी लकड़ी दियां तख्तियां ते, किसी ने तारीख लिखी चमड़ियां दे टुकड़ियां ते, किसी ने तारीख लिखी दरख्तां दियां पत्तियां ते। बिलाल तुसी ओ अजीम लोग हो जिन्हां ने तारीख इस्लाम अपने वजूद ते लिख दित्ती है। अल्लाह वाहदा उला शरीक ने उस बंदे नूं अपनियां रहमतां नाल रंग दिता जिहड़ा सोहणे नबी दे कोल आ गया। जनाबे फारूक आजम रजी अल्लाह तआला नो खिलाफत का आखिरी दौर है, बैतुल्लाह का हज करके वापस पलटे, एक खाई ते आके खड़े हो गए। जनाबे फारूक आजम मुस्कुराउण लग पे, मुस्कुराउंदे मुस्कुराउंदे रोण लग पे। नाल दे साथी बड़े हैरान परेशान ने, एडा अजीम आदमी 22 लख मुरबा मील का हुक्मरान, एडा दना आदमी रोंदा भी पिया है ते हसदा भी पिया है। जे साडे दा मसला हो जाए उन्हें कहना यार ये कोई नफसियाती मसला बन गया, माहिर नफसियात नूं दिखाओ, दुआड़े थोड़े सौखे लफ्जा यार ये कोई हिल हुल गया तो पता करो की गल है, डॉक्टर नूं विखाओ, रोंदा भी पिया ते हसदा भी पिया।
एक साथी कह लगे या अमीर उल मोमिन रोंदे भी पै हो ते हसदे भी पै हो। जनाब ए फरूक याद फरमान लगे ओ भाई मेरी गल सुन। कह लगे खिताब बड़ी सख्त भी अद्धा बंदा सी। खिताब जनाब ए फरूक आजम दे बाप दा नाम उदो यह नहीं आख्या बताया च लफज नहीं आता मेरा बाप स पर मैं खिताब बड़ी सख्त तबीयत का बंदा से। जदों मैं ऊंट चरा के वापस आना आओ खाइए आओ जगह जिथे मेरा बाप मेरी क्लास लाया करता सी। आंदा सी उमर पुत्र तेन तो ऊंट चराउण दा वल नहीं आउंदा। मैं अगे जाना गुस्से नाल जाना सारा दिन ऊंट चराउणे बड़ा रजा के पानी पिला के लियाउणे पर जदों इत्थे पहुंचना मेरे बाप ने फिर मैनू आखना उमर शरीकां विच जिंदगी गुजारनी है किवें जिंदगी गुजारेगा ओए तेनू ते ऊंट चराउण दा वल नहीं आउंदा। कई बाबे बहुत कभी तबीयत के होंगे ने उन सू कह मौलवी हकूके वालदैन बयान करो ये नहीं कहे हकूक औलाद भी बयान करो। कई बहुत कभी हो गए मुंडा स्कूलों आया बस्ता ला रही चल आ फड़ो मार के आ हजे आगे पढ़ते चल पठे की टोकरी भी सुट के आ जा और पठे की टोकरी चल पानी पड़ा के लै गया और धी की भैन की करी जाना भी तंग आ या पिंड छड़ जा घर छड़ जा इदा का खिताब से। कहन लगे जदों मैं उन्होंने खिताब ने आखना हूँ तेन तो ऊंट चराउण दा वल नहीं आता। कहिंदा हसया तो इस गलों आ काश किते खिताब अज कबर चो उठ के आके वेखे ते सही अपने उम्र नू वेखे जिस उम्र नू ऊंट चराउण दा वल नहीं सी आउंदा। सोने नबी दी तालीम दी बरकत नाल सोने नबी दियां निस्बतां नाल सोने नबी दी गुलामी दी बरकत नाल जिस उम्र नू ऊंट चराउण दा वल नहीं सी आउंदा अज एडा दना बन गया है जो मदीने दियां गलियां विच बैठ के बोलदा है अरशां वाला रब कुरान बना के नाजल कर दिंदा। ये सोने नबी दियां बरकतां ये सीरत नबी दा अज़ीम पहलू सोने नबी ने रंग दिता दुनिया रंग दिती फड़ के जेड़ा भी करीब आया रंगिया गया। अल्लाह दे सोने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे मुतलक जनाब ए फरूक आजम कहंदे ने सोने असां किवें तुहाडा शुक्रिया अदा करिए। ए अल्लाह दे सोने महबूब किन्हां लफ्ज़ां नाल तुहाडा शुक्रिया अदा करिए। तुहाडी तालीम ने सानू हैवाना तो इंसान बना दिता है। तुहाडी तालीम ने तुहाडी गुलामी ने साड़ी मौत नू हयात जावेदां बना दिता। जनाब फरूक आजम रजी अल्लाह तआला नो कहन लगे खिताब सख्त मैं कहना कि खिताब आके वेखे दे सही वाह मेरे मौला। एक दिन सदीका कायनात ने मगरब की नमाज पढ़ी पढ़ के सहन में लेट गई निगाह समान दे सितारियां ते चली गई सितारे गिनन लग गई एक दो पांच सत भी सौ दो सौ चार सौ पांच सौ अंधेरा वध गया सितारे वध गए अम्मा दियां गिनतियां घट गई नाल ही जेन में ख्याल आया कोई ती इंज दा बंदा भी होएगा जेदियां नेकियां समान दियां तारियां जिन्नियां होणगियां। कहिंदे असीं भी ला लिया करिए हिसाब भी चौबी घंटे गुजर गए ने मैं की कमाया ते की गवाया। ओए चंगा दुकानदार वो है जिहड़ा शाम नूं अपने गल्ले ते उठे ना सारे दिन की रोकड़ मिला के उठे मैं किन्ना माल वेच दिता किन्ना दुकान विच पिया किन्ना नकद गया किन्ना उधार गया मेरा मूल किन्ना ते मेरा मुनाफा किन्ना ते बेहतरीन मुसलमान होए जदों सारे कम्मां तों फारग होकर बिस्तर ते आवे जदों सरन ते सरके सारे दिन की रोकड़ मिलावे अज नेकियां किन्नियां होईयां ते अज मेरे को गुनाह किन्ने होए। जे नेकियां बद जान अल्लाह का शुक्र अदा कर ते जे कोई गिनती को कमी कोताही हो अल्लाह अगे दुआ कर अल्लाह पिछलियां माफ कर दे ते अगे नेकियां करने की तौफीक अता फरमा। कोई तो इंज दा होएगा ना जेडियां नेकियां समान दे तारियां जिन्नियां होणगियां। अल्लाह दे सोने महबूब मगरब की नमाज पढ़ा के आए सदीका कायनात इन्हों सोचा विच पईयां होईयां अल्लाह दे सोने महबूब फरमांदे नहीं मेरी हो मैरा केड़ियां सोचा विच पै गई। कहन लगी सुनिया मैं सोचनिया पई कोई ते इंज दा वी नसीबां वाला होएगा जिहदियां नेकियां आसमान दे तारियां जिन्नियां होणगियां। अल्लाह दे सोने महबूब ने फरमाया आयशा मेरे उम्र दियां नेकियां आसमान दियां तारियां जिन्नियां। इंज लग्या जिवें सदीका कायनात दे दिल नूं धक्का जिहा लगा हुंदा जिन्होंने ख्याल से भी सरकार मेरे बाप का नाँ लैणगे भी अबू बकर दियां इन्नियां नेकियां ने तो फिर यह नहीं पुछया चुप भी नहीं कीतियां ये भी नहीं आखे भी उम्र दियां इन्नियां ते मेरे बाप दियां किन्नियां ने इंज नहीं आखे बड़े अजीब लफ्ज़ ने। फरमाउंदी ने सोणिया जे उम्र दियां नेकियां आसमान दियां तारियां जिन्नियां ने ऐ ना हसनात अभी मेरे बाप दियां नेकियां किधर चलियां गईयां। क्योंकि सहाबा दे अंदर नेकी दे हर मैदान च जनाब सदीक अकबर सब तो अगे ने
कह लगियां सोनिया ऐना हसना तो अभी मेरे बाप दियां नेकियां किधर गईयां। अल्लाह दे सोने महबूब ने फरमाया आयशा तू केड़ियां सोचां विच बह गई जेड़ियां तीन रातां तेरे बाप ने मेरे नाल गारे सौर विच गुजारियां ने। मेरी गुलामी की बरकत नाल मेरी निस्बत की बरकत नाल इन्नियां अजमतां पा गया। अबू बकर की जिंदगी का एक एक लम्हा मेरे अल्लाह ने अपनिया रहमत नाल रंग दिता है। जेड़ियां तीन रातां मेरे नाल गारे सौर विच गुजारियां उस एक रात दियां नेकियां एक रात दियां नेकियां आसमान दे सितारियां नालों ज्यादा ने। माशाल्लाह जी अल्लाह दे सोहणे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे गुलाम सोहणे नबी दी गुलामी नाल इन्नी अजमतां पा गया। एक दिन फारूक आजम रजी अल्लाह तआला नूं आए कहण लगे अबू बकर मेरे नाल सौदा कर ला। जनाब सिद्दीक अकबर सोचदे ने शायद कोई उठ वेचणे होणगे शायद किसी हवेली का सौदा करना होएगा शायद कोई गले दियां बोरियां होणगियां। फरमाया उमर केड़ी गल का सौदा करना? कहण लगे अबू बकर मेरी सारी जिंदगी दियां नेकियां तू लै ला ते जिहड़ियां सोहणे नबी दे नाल तीन रातां गारे सौर विच गुजारियां नहीं उस एक रात दियां नेकियां अबू बकर मैनू दे दे। एक रवायत आउंदा आले उमर दियां नेकियां लै लै कल्ला उमर नहीं ते उमर भी कौन है जो जमीन ते बैठ के बोलदा आसमाना वाला रब भी ओही बोलदा जो उमर आंदा अरशां वाला रब भी ओही कहंदा। इस पासे नहीं जाना मजमून खिलर जाएगा। अल्लाह दे सोहणे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा परवाना कहण लगे अबू बकर आले उमर दियां सारियां नेकियां लै ला उस एक रात दियां नेकियां मैनू दे दे जिहड़ियां गारे सौर दे अंदर सोहणे नबी नाल गुजारियां ने। जनाब सिद्दीक अकबर दे चेहरे ते गुस्से दी सुरखी आ गई कहण लगे उमर तू ते पूरी रात पिया मंगना है तू ते एक रात दियां नेकियां मंगना है मैनू अल्लाह दी कसम है अगर हफ तकलीम दियां दौलतां लिया के ढेर कर दित्तियां जाण ते कोई बंदा मेरे कोलों उन्हां गुजरे लम्हात विचों एक लम्हा भी लैणा चाहे मैं दुनिया दियां दौलतां नूं ठोकरा मार देवा लेकिन सोहणे नबी दे नाल तनहाई दे अंदर गुजरने वाला एक लम्हा भी किसे नू ना देवा। ए अबू बकर ए लम्हात तैनू इन्ने प्यारे ने? कहण लगे हाँ हाँ ये लम्हात मैनू बड़े प्यारे ने क्योंकि मैं अल्लाह को मंग के लैने। एक दिन सोहणे नबी की मजलस लगी हुई असहाब रसूल एवं बैठे ते सोहणा नबी उन्होंने इंज बैठा है जिवें तारियां दे हाले दे अंदर चौदवीं रात का चन हुंदा। अल्लाह दे सोहणे महबूब फरमाउण लगे मेरे साहबा हुब्बे बाई लईया मिन दुनियाकुम सलास मैनू तुहाडी दुनिया दियां तीन चीज़ां बड़ियां पसंद ने अतीब वल मरातु सालिहा व जोयलत कुर्रतु ऐनी फिस सलात। जनाब सिद्दीक अकबर खड़े होए कहण लगे सदकता या रसूल अल्लाह सोहणिया तुसां सत फरमाया सोहणिया हुब्बे बाई लईया मिन दुनिया सलास सोहणिया मैनू भी दुनिया दे अंदर तीन कम बड़े पसंद ने। अल्लाह दे सोहणे महबूब ने फरमाया अबू बकर तू ही बयान कर। कहण लगा सोहणिया पहला काम अन नज़रु इला वजहिक अन यकूना इब्नती फी बैतिक इनफाकु माली अला अमरिक। सोहणिया तीन चीज़ां बड़ियां पसंद ने मुखड़ा तुहाडा होवे अखां मेरियां होण ते मैं तक तक ना रज्जां। हुण ज़हन विच ख्याल आउंदा है कि जनाब सिद्दीक अकबर ने मौका नहीं मिलिया अल्लाह ने दो चीज़ां दे पूरियां कर दित्तियां तीसरी दी हसरत है बेटी नबी दे निकाह विच भी चली गई नबी दे हुक्म दे मुताबक माल भी बड़ा खर्च किया किन्ना क माल खर्च किया। एक दिन अल्लाह दे सोहणे महबूब बैतुल्लाह तशरीफ फरमा ने जनाब सिद्दीक अकबर आए आके सलाम अर्ज किया सोहणे महबूब दे चेहरे ते नज़र मारी जनाब सिद्दीक अकबर अर्ज करदे ने सोहणिया अज कोई तबीयत मैनूं परेशान लगदी है। अल्लाह दे सोहणे नबी ने फरमाया अबू बकर काश मेरे कोल माल हुंदा। अल्लाह दे नबी ने कदे माल दी ख्वाहिश नहीं कीती अज सोहणे नबी ने फरमाया काश मेरे कोल माल हुंदा। जनाब सिद्दीक अकबर हैरान हो गर्द करदे ने सोहणिया अज तक इंदा जुमला नहीं बोलिया तुसीं आख्या। सरकार आंदे ने अबू बकर बिलाल नूं बड़ियां मारां पै रहियां ने बिलाल दियां चीखां मैनूं सौण नहीं दिंदियां जे मेरे कोल माल हुंदा ते बिलाल नूं मैं मुल लै के आजाद कर दिंदा। जनाब सिद्दीक अकबर कहणगे सोहणिया ये तुसां
केड़ी गल कीती, मेरा माल केदा माल है। उन्हां पिछलियां पैरां दे वापस चले गए। उमैया बिन खलब दी हवेली विच पहुंचे, मंजर बड़ा दर्दनाक है। बिलाल नूं लटाया होया, बड़ी वजनी पत्थर दी सिल सीने ते रखी हुई। बिलाल दियां दंदां विचों खून पिया वगदा, बिलाल दियां कन्नां विचों खून पिया वगदा, बिलाल दे नक विचों खून पिया वगदा, बिलाल दियां अखां सुजियां होईयां ने, होश कोई नहीं। कदे बिलाल अखां खोल लैंदा, कदे बिलाल अखां बंद कर लैंदा। जनाबे सिद्दीक अकबर कहण लगे, उमैया बदबख्ता अपने जुल्म दी चक्की रोक ला, क्यों मजलूम ते जुल्म पिया करना है। कहण लगे, अबू बकर मेरी गल सुन, जे तेनूं बहुतियां मुहब्बतां आ रहियां ने, तू मेरे कोलों मुल क्यों नहीं लै लैंदा। ते जनाब सिद्दीक अकबर वल गल कर, की मुल लैणा ई। कहण लग्या, इंज कर, अपना फलाना रूमी गुलाम भी लिया दे, ते नाल दो सिर सोना भी लिया दे। जनाब सिद्दीक अकबर कहण लगे, मैनू सौदा मंजूर है। वापस गया, गुलाम भी लै आंदा ते सोना भी लै आंदा। सोना दी झोली विच पाया, बिलाल दा अपने गुलाम दा बाजू मैया नूं पकड़ा ते बिलाल नूं उठाया। बिलाल ने बड़ी कमजोरी नाल अखां खोल के वेख्या, ते मेरे सोने नबी दा जरनैल आया फिरदा। जनाबे बिलाल अकीदत नाल वेखण लग गया। फरमाया, बिलाल उठ, अल्लाह ने आजादियां दे दित्तियां ने, बिलाल कोल टुरिया नहीं जांदा। जनाबे सिद्दीक अकबर ने बिलाल दी कमर नूं इंज हथ पा के सहारा दिता। बिलाल कदे कदम चुक लैंदा, कदे बिलाल दा कदम घसीट हो जांदा। जदों मैया बिन खलब दी हवेली दे गेट ते पहुंचे, माशाल्लाह जी माशाल्लाह, हाँ जी साढ़े माशाल्लाह पाकिस्तान दे हीरो लगन, माशाल्लाह लाला उबैदुल्ला, लाला सैफुल्ला, माशाल्लाह माशाल्लाह। हो गया टिकट का कि नहीं, हले करिए शुरू। जनाब सिद्दीक अकबर बिलाल नूं जदों गेट ते लै के पहुंचे, ते उमैया बिन खलब आवाज़ां मारदा, ए अबू बकर मेरी गल सुन यार, तू ते बड़ा ठंडा व्यापारी से, बड़ा सियाणा व्यापारी से, अज बड़ियां ही जल्दियां कर गया। सियाणे आंदे ने उद्दम खेती ते मध्यम व्यापार, ए बंदा कामयाब हुंदा। अज तू बड़ियां तेजियां कर गया, जे थोड़ा जिहा सबर करदा मैं बिलाल तेनूं कोडियां दे भा दे देना सी। ते जनाब सिद्दीक अकबर फरमाया, बदबख्ता अज किस्मत सौ गई, अज तू बिलाल दा मुल मंगिया ही बड़ा थोड़ा है। अज तू बिलाल दा जिन्ना भी मुल मंगदा ते मैं दे के बिलाल लै जाना सी, क्योंकि बिलाल दा इंतजार अल्लाह दा सोना महबूब ब्या करदा है। जदों बिलाल बैतुल्ला च आया, सोने नबी ने वेख्या, अल्लाह दे सोने महबूब ने अगे वध के इस्तकबाल किया, बिलाल नूं सीने नाल लाया। सोने नबी दियां अक्खां विच अथरू आ गए, बिलाल दियां जख्मां ते हाथ भी फेरदे ने। नाले ने बिलाल, तेनू रब वास्ते बड़ा सताया गया है, माल सोने नबी दे हुक्म दे मुताबिक इनफाक माली अलामरिक बड़ा खर्च कीता। बेटी नबी दे निकाह विच चली गई, एक कम रह गया कि नबी दा चेहरा रज के वेख लवां। मेरे जिन च सवाल आ रहा, थोड़े भी आ रहा होएगा, सोने नबी दियां दुखां दा साथी, सुखां दा साथी, सफर दा साथी, हजर दा साथी, हंजुआं दा साथी, मुस्कराहटां दा साथी, जलवत दा साथी, खलवत दा साथी, इन्हां नबी दे करीब रहण वाला, क्या इन्हें रज के सोने नबी दा मुखड़ा नहीं वेख्या होएगा। अलामा एहसान इलाही जही रहमतुल्ला अलैह फरमाया करदे सन, किसे एक सहाबी दे कोलों सोने नबी दा मुकम्मल हुसन बयान नहीं होया। कोई सरकार दी जुल्फां दी बात करदा, कोई सरकार दी रीशवार दी बात करदा, कोई सरकार दे दंदान वार दी बात करदा, कोई रुखसार दी बात करदा, कोई पेशानी दी बात करदा, मुकम्मल हुसन सिर्फ बीबी उम्मे माबद कोलों 20 सिफतां सोने नबी दे हुसन दियां बयान कीतियां ने। बाकी किसे सहाबी दी वजह, जदों कोई सहाबी सोने नबी दे चेहरे ते निगाह पाउंदा, सरकार जदों रहमत दी निगाह पाउंदे, सहाबी अपनी नजरां नीवियां कर जांदा। कदे किसे सहाबी ने टिकटकी ला के सोने नबी दे मुखड़ दे अखां लाईयां, ते दिल विच तांग रह गई किते मौका मिल जाए। अन नज़रो इला वाजहिक, किते मैं एक मैं होवां एक तू होवे, सुभान अल्लाह सुभान। टाइम मिल जाए तो मैं रज रह के वेखा, अज मेरे अल्लाह ने वो टाइम ले आंदा। गारे सौर दे दरवाजे ते खड़े नबी भी खड़ा ते उम्मती भी खड़ा,
रसूल भी खड़े ने ते सिद्दीक भी खड़ा, खादम भी खड़ा ते मखदूम भी खड़ा। जनाब सिद्दीक अकबर कहन लगे लारजली के या रसूल अल्लाह, सरकार तुसी ठहरिया जे, मैं जरा अंदरों गार दा पता कर लवां, कोई खूनी दरिंदा ना होवे जिहड़ा तुहानू तकलीफ देवे, जिहड़ियां तकलीफां पहुंचनियां मैनू पहुंच जाण, मैं कुर्बान हो जावां सोहणिया ते तुहानू माड़ा जी वी गजंद ना पहुंचे। सारी गार दा जायजा लिया, साफ कीता, झाड़िया पूंजिया ते लेकिन जदों बाहर निकल लगे दोबारा तनकीदी जी निगाह मारी ते कुछ सुराख नजर आए। ज़हन ज खदशात ने सिर उठाया, इन्हां सुराखां विचों कोई जहरीला कीड़ा ना निकल आवे, हुण की करां। अपनी चादर फाड़ फाड़ के सुराखां वे देनी शुरू कर दित्ती। पहलां जाके गार विच दिंदा ए बुहारियां, पहलां जाके गार विच दिंदा ए बुहारियां, पहलां जाके गार विच दिंदा ए बुहारियां, चोला फाड़ फाड़ करे बंदगारां सारियां, बच गया इक जां सुराख पैर रख के, बण बैठा खुद पहरेदार वखरा। सारिया सहाबा तों सिद्दीके अकबर दा, नबी नाल डिठा असां प्यार वखरा। जदों इह कम हो गया ते आवाज़ां मारदा ताल या रसूल अल्लाह, सोहणिया अंदर तशरीफ लै आओ। ए अबू बकर किहनूं आवाज़ां पिया मारना, सोहणे नबी नूं सददा पिया ताल या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह दे हबीब अंदर तशरीफ लै आओ। अबू बकर किहनूं आवाज़ां मारदा, उहदे तेरे कोल अगे ही मौजूद खड़े ने। फरमाया नहीं नहीं ओ कमलिया, जदों घार दे दरवाजे ते सन उदों मेरे कोल नहीं, जदों घार दे दरवाजे सन उदों मक्के विच नहीं सन, जो मक्के विच सन उदों घार दे दरवाजे ते नहीं सन, हुण घार दे दरवाजे ते ने मेरे कोल नहीं। ताल यार सुल्ला गल समझा दित्ती अल्लाह दे सोहणे महबूब दे हवाले नाल, सोहणे अंदर तशरीफ लै आओ। जनाब सिद्दीक अकबर दी आवाज़ ते सरकार अंदर गए। अल्लाह दे सोहणे महबूब ने अपना सर मुबारक अबू बकर दी गोद विच रख दित्ता। सज्जणा दे गोद विच ही आराम मिलदा, बंदा सज्जणा दी गोद विच ही कैसा अपना सिर रखदा, दुश्मन दी गोद विच कदे कोई सिर नहीं रखदा। अल्लाह दे सोहणे महबूब ने सपना सर मुबारक अबू बकर दी गोद विच रखिया ते लेट गए, लेटदियां सारी नींद आ गई। शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दिल भी फरमाते ने वाह अबू बकर नसीबां वालिया, तेरी गोद दे अंदर सोहणे महबूब दा मुखड़ा इवें पिया है जिवें रेहल दे अंदर कुरान खुलिया हुंदा। अबू बकर दी गोद पै ते नींद आ गई। अल्लाह दे सोहणे नबी ने अखां बंद कर लईआं, अबू बकर ने अखां खोल लईआं। अज मौका मिलिआ वेंदे मैं तड़ तड़ इन्नी तेजी नाल, इन्ने जज्बात नाल वेंदे पए ने। आ समझदे कि खुशियां दीआं घड़ियां अबू बकर जल्दी मुक जांदीआं ने, दुखां दीआं घड़ियां जल्दी नहीं मुकदीआं। इंज दिल करदा अपने सोहणे महबूब नूं दिल दी डब्बी विच बंद कर लवां। सुभान अल्लाह, बाबे बाहू ने इत्थे गल कीती है कि सूफी आदमी जज्बात अपने ते मैनूं इह लगदा जनाब सिद्दीक अकबर की तर्जमानी करदा। चलो नाले भुलेखा निकलू, इहनां कहिंदे अपनी गल सुनाई जांदा, साडी कोई गल ही नहीं सुनाई, भाइयां दी भी सुना दी जांदा। पीर साहिब फरमांदे ने ए तन मेरा ओ चश्मा होवे ते मैं मुर्शिद वेखना रजा लू लू दे मुड लख लख चश्मा एक खोला एक कजा ओ इन्ना वेखिया मैनू सबर न आवे ते मैं होर किते वल बजा। इधरों इन्नी मस्ती बैठे न, इन्ने गौर न, हमा तन गोश हो गए, निगाहां टिकाई हुई हैं, सरकार दियां अखां बंद ने, अबू बकर दियां अखां खुलियां ने, इन्नी बेचैनी नाल इस्तराब दी कफी वेंदे पैने किते घड़ियां जल्दी किते मुक ना जान। ये अपने नज़ारे च बैठे ने, उधरों सप्प ने आके डंग मार लिया, एक डंग, दूआ डंग, तीआ डंग, इंज लत्त घुट के फड़ लई, लत्त हरकत ना कर जाए किते सोहणे नबी दे आराम विच खलल ना आ जाए।
काला नांग डंग उते डंग पे मारदा, काला नांग डंग उते डंग पे मारदा, पैर ना हिलावे सोना जिंद उतो वारदा, लख लख जिंद उते झल के मुसीबतां, गार विच कीता है दीदार वखरा, सारिया साहबा तो सिद्दीके अकबर दा, नबी नाल डिटा असा प्यार वखरा। पिंडली स्याह हुंदी जा रही, पिंडली दे सोज चढ़ गई, तकलीफ वधदी चली जा रही, जदों तकलीफ कुवत ते बर्दाश्त तों वधण लगी, अकल ने मारी छाल छाल गारे सौर विच, कहण लगी वे अबू बकर हर वेले जज्बात दी ना करिया कर, जहर दा तरियाक तेरी गोद विच पिया है, एवें जान दी बाजी ना हार जावीं, सोने नूं जगाउंदा क्यों नहीं, नहीं जिवें अबू बकर मेरी मन ला, जनाब सिद्दीक फरमान नहीं अकले तू दस की आखनी है, कहण लगी वे पैर नूं हटा ते सोने नूं जगावे जिंदड़ी बचा, ना मगज खपा, मुहब्बत ने मारी खड़ा पछाल गारे सौर च, वे अबू बकर एक गंदी की मतां देन लग गई, एदे मगर ना लग जाई ने ते बड़िया बड़िया दे बेड़े गर कर दते ने, एदे मगर ना लग मेरी गल सुन ला, नी मुहब्बत तू की आखनी है, कहण लगी ना पैर नूं हटावी ना यार नूं जगावी, ना पैर नू हटावी ना यार नू जगावी, ना जिंदड़ी बचावी लगी तोड़ निभा, वे अबू बकर अज तोड़ तू चाड़ दे, मेरा रब इंज जोड़ देगा, जन्नत दे दाखले तक कोई वख नहीं कर सकता। जदों तकलीफ कुवत बर्दाश्त तो वध गई, जनाब सिद्दीक अकबर दी पिंडली सुज गई, स्याह हो गई, हरकत नहीं करदे किते नबी दे आराम विच खलल ना आ जाए, जनाब सिद्दीक अकबर दी अखां विच आंसू गिरदे ने, वाह अबू बकर अल्लाह ने सोने नबी दी गुलामी दी बरकत नाल तेरे वजूद दा तेरी जिंदगी दा एक एक लम्हा अपनियां रहमतां नाल रंग दित्ता। वाह अबू बकर नसीबां वालिया, किसे दे आंसू गिरदे ने जपानी रुमाल ते, किसे दे आंसू गिरदे ने रेशमी रुमाल ते, किसे दे आंसू गिरदे ने पगड़ी दे पल्लू ते, किसे दे आंसू कमीज दे दामन ते। वाह अबू बकर नसीबां वालिया, जिन्ने तेरे आंसू कीमती ने अल्लाह ने जमीन भी उन्नी कीमती दे दिती। जनाब अबू बकर दे आंसू गिरदे ने अल्लाह दे सोने महबूब दे मुखड़े ते, जदों आंसू गिरे सरकार ने अक्खां खोलियां, फरमाया अबू बकर की गल बनी, या रसूल अल्लाह वेखो सप ने डंग मारिया, लत सुज गई, पिंडली स्याह हो गई। फरमाया अबू बकर परेशान ना हो, अड्डी मेरे वल कर। सुभान अल्लाह, अल्लाह दे सोने महबूब ने अपना लुआब मुबारक लाया, ते जनाब सिद्दीके फरमाने दुनिया जान दियो लोगो अल्लाह दी सौंजे, इन्नी ठंड बर्फ दे अंदर महसूस नहीं कीती जिन्नी सोने नबी दे लुआब ने ठंड मेरी अड्डी विच पा दित्ती। मेरे नबी दे लुआब दी तासीर वक्री, खूह मिठे होण पावे जदों खारियां दे विच, मेरे नबी दे लुआब दी तासीर वक्री, खूह मिठे होण पावे जदों खारियां दे विच, मेरे नबी दी मिसाल दा ते होया कोई ना, मेरे नबी दी मिसाल दा ते होना कोई ना, चन्न तोड़ के विखावे जो इशारियां दे विच, मेरा नबी इंज फब्बे नबियां सारियां दे विच, जिवें चन्न पिया फब्बदा ए तार मेरे अल्लाह सुने नी आसमतां ता कर दित्तियां, अपने उस सोने नबी दे लड़ ला दिता। मेरे साथिया सोने नबी नाल वफा कर, सोने नबी नाल प्यार कर, सोने नबी नाल वफा कर, इत्थे भी गल बनेगी, कल क्यामत दे दिन भी गल बन जाएगी। एक बंदा आया अल्लाह दे सोने नबी को, कहन लग्या सोनिया क्यामत कदों आएगी, सादा जसर मतसा सोहणिया क्यामत कदों आएगी, देसी बंदा सादा जवाब ते सादा सवाल। अल्लाह दे सोहणे महबूब ने नहीं आख्या साल नूं दो नूं चौं नूं, सरकार ने अग्गों सवाल कर दिता उहदी सादगी वेख के, फरमाया क्यामत दा पुछना है मा आदत तलहा, क्यामत वास्ते कोई तैयारी भी कीती हो कि नहीं कीती, सिर नीवा कर लिया, कहण लग्या जी कोई तैयारी नहीं, ना बहुते नफली नमाजा ने, ना बहुते सदके खैरात ने, पर सुनिया एक गल है आ सानू पुछ लो, एवें गिनाई जाने मैं दे तीन बजे मसीते आ जाना, तकबीर औला कदे नहीं छड्डी जी, मैं अब्बाबीन भी पढ़दा, अशराक भी पढ़ना जी, हर महीने ग्यारह ग्यारह देगा भी दिना जी,
ਐਵੇਂ ਗਣਾਈ ਜਾਣੀ। ਇਹ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਦਾ ਸਹਾਬੀ ਉਸ ਮਸਜਿਦ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦਾ ਜਿੱਥੇ ਇੱਕ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੀ ਤੇ ਕਿੰਨਾ ਸਵਾਬ ਮਿਲਦਾ ਦੱਸ ਦਿਓ। ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਅਲਜਬਰੇ ਦਾ ਸਵਾਲ ਪੈ ਗਿਆ, ਕਿੰਨਾ ਸਵਾਬ ਮਿਲਦਾ ਹੈਂ? ਹਾਂਜੀ ਠੀਕ, ਚੀਮਾ ਸਾਹਿਬ ਨਹੀਂ ਆਏ ਜਾਂਦੇ ਪਹੁੰਚਦੇ। ਉਹ ਭਾਈ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਹਜੇ ਬਚ ਬਚਾਇਆ। ਰਵਾਇਤ ਪੰਜਾਹ ਵਾਲੀ ਵੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਤੇ ਮੁਹੱਦਸੀਨ ਦੀ ਜਰਾ ਸਹੀ ਰਵਾਇਤ ਆ ਵੀ 1000 ਨਮਾਜ਼ ਦਾ ਸਵਾਬ ਮਿਲਦਾ। ਪਰ ਚਲੋ ਮੈਂ ਯਾਰ ਸਾਰੇ ਮੌਲਵੀ ਜੀ ਕੋਈ ਨਰਮ ਜਿਹਾ ਲਿਆ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਵੀ ਦੁਨੀਆ ਖਾਤਰ ਜੀ ਨੇ ਧੱਕੇ ਖਾਂਦੇ ਫਿਰਦੇ ਆ, 50,000 ਹੀ ਚੱਲਣ ਦੋ। ਜਿੱਥੇ ਇੱਕ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੀਏ ਤੇ ਕਿੰਨਾ ਸਵਾਬ, ਤੇ ਉਸ ਇਮਾਮ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਪੜ੍ਹਦਾ ਜਿਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਨਬੀ ਵੀ ਖੜਾ ਹੋਣਾ ਫਖਰ ਸਮਝਦੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਸੋਹਣਿਆ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਪੱਲੇ। ਪਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਆ ਸਰਕਾਰ, ਸਾਰੇ ਜਹਾਨ ਨਾਲੋਂ, ਆਪਣੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਨਾਲੋਂ, ਆਪਣੀ ਔਲਾਦ ਨਾਲੋਂ, ਹੱਤਾ ਕਿ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਨਾਲੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੁਹੱਬਤ ਸਰਕਾਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕਰਦਾ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਮਹਬੂਬ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅਲਮਰੋ ਮਾ ਮਨ ਹੱਬਾ, ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਖੁਸ਼ੀ ਨਾਲ ਗੁਲਨਾਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦਾ ਹੋਏਗਾ ਕਿਆਮਤ ਦੇ ਦਿਨ ਉਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਏਗਾ। ਆ ਸਾਡਾ ਰੌਲਾ ਮਕਾਤਾ ਬਰੇਲੀ ਭਾਬੀ ਦਿਓਬੰਦੀ ਵਾਲਾ, ਅਤੇ ਇਹ ਵੀ ਜ਼ਿਹਨ 'ਚ ਕਿਆਮਤ ਦਾ ਰੱਬ ਨੇ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਣਾ ਤੂੰ ਭਾਬੀ ਸੀ, ਤੂੰ ਦਿਓਬੰਦੀ ਸੀ, ਤੂੰ ਬਰੇਲਵੀ ਸੀ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਣਾ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਪੁੱਛਣਾ ਦੱਸ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨਾਲ ਤੇਰਾ ਰਾਬਤਾ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਸੀ? ਮਨ ਨਬੀ ਯੋਕਾ ਮਾਜ਼ਾ ਤਕੂਲੋ ਫੀ ਹਾਜ਼ਰ ਰਜੁਲ, ਇਹਦੇ ਮੁਤਲਕ ਤੇਰੀਆਂ ਕੀ ਲੋੜਾਂ, ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤਾਂ ਸਨ, ਕੀ ਤੇਰਾ ਤਲਕ ਸੀ, ਕੀ ਸੋਚ ਸੀ, ਕੀ ਤੇਰਾ ਤੇਰਾ ਖਿਆਲ ਸਨ? ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨਾਲ ਤੇਰਾ ਰਾਬਤਾ ਕਰ, ਨਬੀ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਸਿੱਧਾ ਕਰ, ਨਬੀ ਨਾਲ ਸਾਰਾ ਜਹਾਨ ਰੁੱਸ ਜਾਏ, ਸਾਰਾ ਜਹਾਨ ਹਟ ਜਾਏ, ਸਭ ਤੋਂ ਕੱਟ ਜਾ, ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ, ਪਰ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਨਾਲ ਨਾ ਵਿਗਾੜੀ, ਜੇ ਉੱਥੇ ਵਿਗੜੀ ਤੇ ਕਿਤੇ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਉਹ ਬਣਦੀ। ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਦਾ ਵਫਾਦਾਰ ਬਣ। ਇਹ ਸਾਡਾ ਰੌਲਾ ਮਕਾਤਬ ਜੇ ਬਹੁਤੇ ਨਾ ਲੜਾਈ ਦਾ ਝਗੜੇ ਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਕਈਆਂ ਬੰਦੇ ਦਿਨ ਜਰਾ ਨਮਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹਨੀ ਤੇ ਮਸਲਿਆਂ ਦੇ ਜਰਾਸੀਮ ਬਹੁਤੇ ਦਿਨ 'ਚ ਬੜੇ ਹੁੰਦੇ। ਜੇ ਕਿਤੇ ਇਹਦਾ ਖਿਆਲ ਆਵੇ ਤੇ ਤਨਹਾਈ ਵਿੱਚ ਬਹਿ ਕੇ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਦੀ ਕੋੜੀ ਨੂੰ ਫੋਲ ਕੇ ਵੇਖ, ਜੇ ਤੇਰੇ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਧੜਕਣਾਂ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਆਬਾਦ ਨੇ, ਭਾਈ ਤੈਨੂੰ ਲੱਖ ਲੱਖ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਨੇ। ਤੇ ਜੇ ਕੋਈ ਫਰਕ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦੇ ਅੱਗੇ ਦੁਆ ਕਰ, ਯਾ ਅੱਲਾ ਸਾਡੇ ਦਿਲ ਦੀ ਉਜੜੀ ਜ਼ਮੀਨ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਆਬਾਦ ਫਰਮਾ। ਤੇ ਮੁਹੱਬਤ ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ? ਆ ਸਾਡੇ ਵਾਲੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਮੈਂ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਨੀ ਆ, ਮੈਂ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਨੀ ਆ, ਜੋ ਕੰਮ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆਈ ਤੇ ਮੁਲਤਾਨ ਜਾਨੀ ਆ, ਇਹ ਨਹੀਂ। ਮੁਹੱਬਤ ਇੰਜ ਦੀ ਹੋਵੇ। ਆ ਦੋ ਬੰਦੇ ਮੱਕੇ ਵਿੱਚ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਦਾ ਘਰ ਲੱਭਦੇ ਫਿਰਦੇ, ਪੁੱਛਦੇ ਪੁਛਾਉਂਦੇ ਪੁੱਛਦੇ ਪੁਛਾਉਂਦੇ, ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਚਲੇ ਗਏ, ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੜਕਾਇਆ, ਸਰਕਾਰ ਬਾਹਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਇਆ। ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਸਿਰ ਤੋਂ ਲੱਗੇ ਪੈਰਾਂ ਤੋਂ ਬੰਦੇ ਵੇਖਿਆ, ਅਲੈਕਸ ਲੈ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਯਾਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਗੇ ਕਦੇ ਵੇਖਿਆ ਨਹੀਂ, ਤੁਹਾਡੀ ਕਦੇ ਮੁਲਾਕਾਤ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਜਾਣ ਪਛਾਣ ਨਹੀਂ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਸੁਣਿਆ ਗੱਲ ਇਵੇਂ ਹੀ ਆ, ਅਸੀਂ ਮੱਕੇ ਦੇ ਵਸਨੀਕ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਯਮਨ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਸਾਡੀ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਪਹਿਲੀ ਹੈ। ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਉਹ ਜਾਣਦੇ ਵੀ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਪਹਿਚਾਣ ਵੀ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਅਤੇ ਸਾਰਾ ਮੱਕਾ ਛੱਡ ਕੇ ਮੇਰੇ ਬੂਹੇ ਤੋਂ ਆਇਆ, ਖੈਰ ਤਾਂ ਹੈ? ਇੰਝ ਹੱਥ ਬੰਨ ਲੈ। ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਸੋਹਣਿਆ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਕਬੀਲੇ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਆਦਮੀ ਹਾਂ, ਮੇਰੀ ਬੀਵੀ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸਫ਼ਰ 'ਤੇ ਟੁਰੀ ਰਾਵੇ, ਡਾਕੂ ਪੈ ਗਿਆ, ਕਾਫਲਾ ਲੁੱਟਿਆ ਗਿਆ, ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਗੁਲਾਮ ਬਣਾ ਕੇ ਵੇਚ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਸੋਹਣਿਆ ਮੈਂ ਬੇਟੇ ਨੂੰ ਬੜਾ ਤਲਾਸ਼ ਕੀਤਾ, ਸੋਹਣਿਆ ਨਾ ਬਰ ਨਾ ਬਾਹਰ, ਨਾ ਕੋਈ ਬਸਤੀ, ਨਾ ਕੋਈ ਸ਼ਹਿਰ, ਨਾ ਕੋਈ ਖੂਹ, ਨਾ ਕੋਈ ਭੈਣੀ, ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਸੋਹਣਿਆ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚਿਆ, ਪਰ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ। ਬੇਟੇ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੈਂ ਉਹਦੀ ਮਾਂ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਕਮਲੀ ਹੋ ਗਈ, ਉਹਦੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਕੰਧਾਂ ਵਿੱਚ ਟੱਕਰਾਂ ਮਾਰਦੀਆਂ ਫਿਰਦੀਆਂ ਨੇ। ਸੋਹਣਿਆ ਮੈਂ ਬੜਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਗੱਲ ਪਿਆ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਕੋਈ ਵੱਖਰੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਹਰ ਮਾਂ ਬਾਪ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਹਰ ਮਾਂ ਬਾਪ ਨੂੰ ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਹੁੰਦਾ, ਅਤੇ ਹਰ ਬੇਟਾ ਵੀ ਮਾਂ ਬਾਪ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ, ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਵੱਖਰਾ ਨਹੀਂ। ਦੁਆ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮਾਪਿਆਂ ਦੇ ਘਰ ਔਲਾਦ ਨਹੀਂ, ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਨੇਕ ਔਲਾਦ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮਾਪਿਆਂ ਦੇ ਘਰ ਨਰੀਨਾ ਔਲਾਦ ਨਹੀਂ, ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਨੇਕ ਨਰੀਨਾ ਔਲਾਦ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ। ਬੇਟਿਆਂ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਵੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ। ਇੱਕ ਸ਼ਾਇਰ ਗੁਜ਼ਰਿਆ ਬਰੇਲਵੀਆਂ ਦਾ, ਦੇਖ ਲਾ ਮੇਰਾ ਜ਼ੌਕ, ਮੇਰੀ ਹਿੰਮਤ ਦੇਖ ਲਾ, ਭਰਾਵਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣਾਈ ਜਾਂਦਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਨਾਥ ਖਾਂ ਗੁਜ਼ਰਿਆ, ਜ਼ਿਆ ਲੱਗ ਦੇ ਦੌਰ 'ਚ ਬੜਾ ਚਰਚਾ ਸੀ, ਆਜ਼ਮ ਚਿਸ਼ਤੀ, ਇਹਨੇ ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਲਫ਼ਜ਼ ਜੋੜੇ ਨੇ ਸਵਾਲ ਨਾਲ, ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਅਕੀਦਾ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ। ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਸ ਘਰ ਔਲਾਦ ਨਾ ਕੋਈ, ਉੱਥੇ ਖਾਣ ਨੂੰ ਆਉਣ ਦੀਵਾਰਾਂ,
ਭਾਵੇਂ ਦਸਾਂ ਮਰਬਿਆਂ ਦਾ ਵੀਹਾਂ ਦਾ ਮਾਲਕ ਹੋਵੇ, ਔਲਾਦ ਨਹੀਂ ਟੁੱਟੀ ਜੀ ਹੁੱਕੀ ਜੋ ਤੰਬਾਕੂ ਪਾ ਕੇ ਦੋਵੇਂ ਜੀ ਬੈਠੇ, ਨਾਲੇ ਸੂਟਾਂ ਮਾਰਦੇ, ਨਾਲੇ ਹੌਂਕੇ ਲੈਂਦੇ ਕੋਠੀ ਵੱਲ ਵੇਖ ਕੇ, ਜ਼ਮੀਨ ਕਿੱਧਰ ਗਈ, ਕੋਠੀ ਦਾ ਕੀ ਬਣੇਗਾ, ਹਵੇਲੀ ਮਾਲ ਨਾਲ ਭਰੀ ਪਈ ਆ, ਬੂਹੇ ਚਾਰ ਚਾਰ ਗੱਡੀਆਂ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਹੌਂਕੇ ਲਈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਓਏ ਜਿਸ ਘਰ ਔਲਾਦ ਨਾ ਕੋਈ ਉੱਥੇ ਖਾਣ ਨੂੰ ਆਉਣ ਦੀਵਾਰਾਂ, ਲੱਖ ਸਮਾਨ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਪੁੱਤਰਾਂ ਬਾਜ ਬਹਾਰਾਂ, ਦੇ ਕੇ ਜਾਨ ਖਰੀਦਣ ਲੋਕੀ, ਦੇ ਕੇ ਜਾਨ ਖਰੀਦਣ ਲੋਕੀ ਜੇ ਵਿਕਦੇ ਹੋਣ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ। ਆਜ਼ਮ ਰੱਬ ਬਿਨਾਂ ਕੋਈ ਸੁਣਦਾ ਨਹੀਂ ਓ, ਤੇ ਅਸਾਂ ਕੀਤੇ ਯਤਨ ਹਜ਼ਾਰਾਂ। ਕਹਿਣਗੇ ਸੋਹਣਿਆ ਮੇਰੇ ਘਰ ਬੜੀਆਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਨੇ, ਮੈਂ ਸ਼ਰੀਕਾਂ ਵਿੱਚ ਵਸਣ ਵਾਲਾ, ਆਪਣੇ ਕਬੀਲੇ ਚੁਦਰਾਹ ਦੀ ਕੁਰਸੀ 'ਤੇ ਬੈਠਣ ਵਾਲਾ, ਲੋਕ ਮੀਣੇ ਮਾਰਦੇ ਨੇ, ਸਾਡਾ ਚੌਧਰੀ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਬਣਿਆ ਬੈਠਾ ਤੇ ਪੁੱਤਰ ਗੁਲਾਮੀ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਪਿਆ ਗੁਜ਼ਾਰਦਾ। ਸੋਹਣਿਆ ਹੁਣ ਚੰਦ ਦਿਨ ਹੋਏ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਕਬੀਲੇ ਦੇ ਬੰਦੇ ਮੱਕੇ 'ਚ ਹੋ ਕੇ ਗਏ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਦੱਸਿਆ ਤੇਰਾ ਬੇਟਾ ਮੱਕੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਏ, ਅਤੇ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਏ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਹਸਤੀ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਏ। ਸੋਹਣਿਆ ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਪਤਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਬੜੇ ਸਖੀ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਬੜੇ ਸਖੀ ਨੇ, ਤੁਹਾਡਾ ਖਾਨਦਾਨ ਬੜਾ ਸਖੀ ਏ। ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਐਂਦ ਹੱਥ ਬੰਨੀ ਖੜਾ ਏ। ਕਹਿਣ ਗਿਆ ਸੋਹਣਿਆ ਜਿੰਨੀ ਚਾਂਦੀ ਕਵੋ, ਜਿੰਨਾ ਸੋਨਾ ਕਵੋ, ਜਿੰਨੇ ਦਰਾਹਮੋ ਦਨਾ ਨੀਰ ਕਵੋ, ਸੋਹਣਿਆ ਮੈਂ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਹਾਂ, ਪਰ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਾ ਪ੍ਰਵਾਨਾ ਲਿਖ ਦਿਓ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਤੇਰੇ ਬੇਟੇ ਦਾ ਨਾਂ ਕੀ ਏ? ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਸੋਹਣਿਆ ਮੇਰੇ ਬੇਟੇ ਦਾ ਨਾਂ ਏ ਜ਼ੈਦ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਮਹਬੂਬ ਫਰਮਾ ਯਾਰ ਗੱਲ ਸੁਣ ਮੇਰੀ, ਜ਼ੈਦ ਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਮਾਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਅਗਰ ਜ਼ੈਦ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜਾਣਾ ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਸ਼ਰਤ ਨਹੀਂ, ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ, ਨਾ ਸੋਨਾ ਨਾ ਚਾਂਦੀ ਨਾ ਦਿਰਮ ਨਾ ਦਿਨਾਰ, ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ, ਜੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੇ ਤੇ ਬੇਸ਼ੱਕ ਚਲਾ ਜਾਏ, ਜੇ ਜ਼ੈਦ ਜਾਣਾ ਨਾ ਚਾਹੇ ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਭੇਜਣਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਭਾਵੇਂ ਮੈਨੂੰ ਪੂਰੇ ਜਜ਼ੀਰਾਤੁਲ ਅਰਬ ਨਾਲ ਟਕਰਾਉਣਾ ਪੈ ਜਾਏ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਨੇ ਜੇ ਬਾਤ ਕਹੀ, ਬਾਪ ਕਹਿਣ ਗਿਆ ਸੋਹਣਿਆ ਮੈਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ਰਤ ਮਨਜ਼ੂਰ ਏ। ਬਾਪ ਦੇ ਜ਼ਿਮੇ 'ਚ ਗੱਲ ਸੀ ਕਿ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਤੇ ਗੁਲਾਮੀ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਾਰਦਾ ਪਿਆ ਏ, ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏਗਾ ਡਾਡਾ ਮਾਰ ਕੇ ਮੇਰੇ ਗਲ ਲੱਗ ਜਾਣਾ ਏ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜ਼ੈਦ ਨੂੰ ਬੁਲਾਓ। ਜਦੋਂ ਜ਼ੈਦ ਆਇਆ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜ਼ੈਦ ਇਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਜਾਣਨਾ ਏ। ਜ਼ੈਦ ਨੇ ਐਂ ਜਦੋਂ ਵੇਖਿਆ, ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਸੋਹਣਿਆ ਮੇਰੇ ਅੱਬੂ ਜੀ ਨੇ, ਆਹ ਮੇਰੇ ਚਾਚੂ ਜੀ ਨੇ, ਆਹ ਮੇਰਾ ਬਾਪ ਖੜਾ ਹੈ, ਆਹ ਮੇਰਾ ਚਾਚਾ ਖੜਾ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜ਼ੈਦ ਤੈਨੂੰ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਨੇ, ਜੇ ਤੂੰ ਜਾਣਾ ਚਾਹੇ ਤੇ ਕੋਈ ਪਾਬੰਦੀ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਸ਼ਰਤ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਹੁਸਨੇ ਸਲੂਕ ਹੈ। ਵਾਹ ਸੋਹਣਿਆ, ਤੇਰੇ ਕਿਰਦਾਰ ਤੋਂ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ, ਮਾਪਿਆਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਆਪਣਾ ਹੁਸਨੇ ਸਲੂਕ ਰੱਖਿਆ। ਫਰਮਾਇਆ ਜ਼ੈਦ ਜਾਣਾ ਚਾਹੇ ਤੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ, ਕੋਈ ਪਾਬੰਦੀ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਹੁਸਨੇ ਸਲੂਕ ਉਹਦਾ ਵੀ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ, ਜੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਤੋੜਨਾ ਨਹੀਂ। ਜਨਾਬ ਜ਼ੈਦ ਨੇ ਬਾਪ ਵੱਲ ਵੇਖੇ ਤੇ ਬਾਪ ਨੇ ਬਾਜ਼ੂ ਫੈਲਾ ਦਿੱਤੇ, ਓਏ ਪੁੱਤਰ ਜ਼ੈਦ ਤੇਰੀ ਜੁਦਾਈ ਦੀ ਅੱਗ ਨੇ ਭਾਂਬੜ ਲਾਏ ਪਏ ਨੇ, ਉਹ ਪੁੱਤਰ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲੱਗ ਜਾ, ਇਹ ਅੱਗ ਠੰਡੀ ਹੋ ਜਾਏ। ਓਏ ਜ਼ੈਦ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਕਮਲੀ ਹੋ ਗਈ, ਤੇਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਕੰਧਾਂ ਵਿੱਚ ਟੱਕਰਾਂ ਮਾਰਦੀਆਂ ਫਿਰਦੀਆਂ ਨੇ, ਤੇਰੇ ਭਾਈ ਜ਼ੈਦ ਜ਼ੈਦ ਪੈ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਜ਼ੈਦ ਨੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਬਾਪ ਵੱਲ ਵੇਖਿਆ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਦੇ ਮੁਖੜੇ ਵੱਲ ਵੇਖਿਆ, ਹੁਣ ਪਤਾ ਲੱਗਣਾ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ। ਇੱਕ ਤਰਫਾ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨੀ ਸੌਖੀ ਹੈ ਜਾਂ ਮੁਕਾਬਲੇ 'ਚ ਕੋਈ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਜਾਂ ਮੁਕਾਬਲੇ 'ਚ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਤੇ ਮਿਸਾਲ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੇਟਾ ਦਿੱਤਾ, ਪੜ੍ਹਾਇਆ ਲਿਖਾਇਆ, ਜਵਾਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਮਾਂ ਬਾਪ ਇਹਨੂੰ ਵੇਖ ਵੇਖ ਜੀਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਇਹ ਮਾਂ ਬਾਪ ਨੂੰ ਵੇਖ ਵੇਖ ਜੀਂਦਾ, ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ। ਹੁਣ ਇਹਦੀ ਕਰਤੀ ਸ਼ਾਦੀ, ਹੁਣ ਬੀਵੀ ਘਰ ਵਿੱਚ ਆ ਗਈ, ਹੁਣ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਬੀਵੀ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਮਾਪਿਆਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ, ਹੁਣ ਟਕਰਾਓ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ, ਹੁਣ ਪਤਾ ਲੱਗਣਾ ਮਾਪਿਆਂ ਨਾਲ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦਾ। ਤੁਹਾਡਾ ਤਾਂ ਪਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ ਹਾਲ ਤੁਹਾਡੇ, ਹਜੇ ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਰਹਿ ਰੂਹ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ, ਤੁਹਾਡਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਹੋਣੀ। ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ। ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਰੱਬ ਦਾ ਨਬੀ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਆਏ ਖੜੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਰੱਬ ਦਾ ਹਬੀਬ ਹੈ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਅੱਲਾਹ ਆਪਣਾ ਖੂਨੀ ਰਿਸ਼ਤੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਸੋਹਣਾ ਮਹਬੂਬ ਹੈ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਬਰਾਦਰੀ, ਹੁਣ ਦਰਮਿਆਨ ਵਿੱਚ ਜ਼ੈਦ ਖੜਾ, ਹੁਣ ਪਤਾ ਲੱਗਣਾ ਮਾਪਿਆਂ ਵੱਲ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਵੱਲ ਜਾਂਦਾ। ਕਿ ਤੂੰ ਵੀ ਸੋਚ ਲਿਆ ਕਰ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਬਰਾਦਰੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਨਬੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਮੌਲਵੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ,
एक पासे सोने महबूब की गल एक पासे इमाम की गल हुण तेरा पता लगना भी किहड़े पासे जाना नबी वल जाना के दूए पासे जाना। ओए वाह ज़ैद नसीबां वालिया, ज़ैद ने एक बारी बाप दे चेहरे वल वेखिया ते हौली हौली कदम हटाउंदा सोने नबी वल हटण लग गया पिछे। ये मामूली जी गल नहीं, बयान करनी सौखी है सुननी भी सौखी है निभाउणी बहुत औखी है। हौली हौली सोने नबी दे करीब गया ते नाल लग के खड़ा हो गया सुभान अल्लाह। ते बाप हाय हाय कहदा ज़ैद तेरी ते अणख मर गई, तेरी ते गैरत मर गई, ओए मैं तेनू आजादी दिलाउण वास्ते आया ते तू गुलामी पसंद करना। कहिंदा अब्बा जी थोड़ी बहुत मेहरबानी, थोड़ा बहुत शुक्रिया, तुसी मैनू आजादी दिलाउण वास्ते आयो, जिहड़ी तुसी मैनू आजादी दिलाउण आयो इहो जिहियां हजारां आजादियां मैं अपने सोहणे महबूब दे जोड़िआं तों कुरबान कर दां। अल्लाह दे सोहणे महबूब ने सिला बड़ा दित्ता, बांह को फड़िया ते बाबे मुल्तजम ते लिआंदा। अल्लाह दे सोहणे नबी दी हवेली वेखी है तुसी, सोहणे नबी दा हाता, सोहणे नबी दा डेरा, सोहणे नबी दा घर। उत्थे अजकल सऊदी हुकूमत ने लाइब्रेरी बनाती ते लिखिआ अल मकतबा, उत्थों बांह फड़ी ज़ैद दी ते बैतुल्ला च लाया बाबे मुल्तजम ते। ते मक्के दे लोक ना पिछले टाइम अपने कम्मां करन दे वेले होके पट्ठे नीरे तों कम धंधे तों हरम च आ के बह जाणा, कोई चार इत्थे बैठे ने, चार उत्थे बैठे ने, चार उत्थे बैठे। अल्लाह दे सोहणे नबी लै के आया फरमाया मक्के वालिओ सुनो, अज तो बाद ज़ैद गुलाम नहीं, अज तो बाद ज़ैद सोहणे मुहम्मद दा बेटा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ते बा फिर बड़ा खुश होया, कहण लग्गा ज़ैद हुण मैं तसल्ली नाल चलिया, हुण मैं जा रहा। मेरे भाई मुहब्बत ही इस तरह की, जे हर शह सामने आ जाए जब वफा की तकड़ी ते तुलना ना, जब वफा की तकड़ी ते तुलना तो फिर अपनी वफा सोहणे नबी दे पलड़े च पाओ। जो सोहणे नबी दे पलड़े च पाएगा तो इंशाला गल बन जाएगी। आ दो लफ्ज़ सुना के गल खत्म करा, खीर पहुंच गई गल बड़ी दूर तक। अल्लाह पाक दे पाक दरबार जो दिल चाहे ओह यार मंग ले, तेरे मंगण ते मुकनी गल सारी, भावें गुल मंग लै ते भावें खार मंग लै, भरे रहंदे खजाने सदा उस दे, दिन रात मंग लै ते भावें लख वार मंग लै, सैफ आखदाई छड़ के सारा जहान सजना, कमली वाले मुहम्मद दा प्यार मंग लै। अल्लाह साढ़े दिलों की उजड़ी जमीन नू अपने महबूब की मुहब्बत नाल आबाद फरमा, अल्लाह साढ़े दिलों की अंधेर कोहड़ी नू अपने तौहीद दे नूर मुनव्वर फरमा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।